में डूब गई है। हाँ हाँ, दरवाजे तक आ गया। हाँ, दरवाजे तक आ गया। लेटरिन में से पानी आ रहा है। मुंबई में एक बार फिर भारी बारिश होने से लोगों की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। जगह जगह जलभराव की वजह से वाहनों के आवागमन पर असर पड़ रहा है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में मुंबई में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है, जबकि पिछले 24 घंटों में मुंबई में 150 से 180 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। भारी बारिश के कारण बदलापुर के पास महालक्ष्मी एक्सप्रेस ट्रेन फंस गई है। इस ट्रेन में लगभग 2000 लोग सवार हैं, जिन्हें निकालने का काम जारी है। राहत और बचाव कार्य के लिए एनडीआरएफ की टीम को मौके पर भेजा गया है। रेलवे की तरफ से यात्रियों को बिस्किट और पीने का पानी बांटा जा रहा है। रेलवे सुरक्षा बल और शहर की पुलिस उस स्थान पर पहुंच गई है जहां ट्रेन खड़ी है। सूचना और जनसंपर्क के महानिदेशक ब्रजेश सिंह ने कहा है कि बचाव के लिए 3 नौकाएं घटनास्थल पर पहुंच गई हैं। सेंट्रल रेलवे के सीपीआरओ ने पानी में फंसे महालक्ष्मी एक्सप्रेस के यात्रियों से अपील की है। उन्होंने कहा है, हम महालक्ष्मी एक्सप्रेस के यात्रियों से अनुरोध करते हैं कि वे ट्रेन से न उतरें। ट्रेन सुरक्षित है। रेलवे स्टाफ, आरपीएफ और नागरिक पुलिस आपको ट्रेन में खोज रही है। कृपया एनडीआरएफ और दूसरी जोखिम प्रबंधन एजेंसियों की सलाह का इंतजार करें। वहीं हवाई यात्रा करने वाले लोग भी परेशान हुए हैं। मुंबई के छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के जनसंपर्क अधिकारी के अनुसार भारी बारिश के कारण विमान औसतन 30 मिनट देरी से उड़ान भर रहे हैं। अधिकारियों ने बताया कि बारिश के कारण 7 उड़ानें रद्द की गई हैं और 17 विमानों को डायवर्ट किया जा चुका है। मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के जनसंपर्क अधिकारी ने कहा कि अब एयरपोर्ट पर परिचालन सामान्य है। शहर में लगातार हो रही बारिश के बाद चेंबूर क्षेत्र में भारी जलभराव हो गया है। भारतीय मौसम विभाग ने शहर के कुछ स्थानों पर बहुत भारी बारिश की भविष्यवाणी की है। उधर मुंबई के माटुंगा इलाके में भारी बारिश के चलते सड़कों पर पानी भर गया है। मौसम विभाग ने शुक्रवार को महाराष्ट्र के 3 जिलों रायगढ़, रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए अगले 24 घंटों में मुंबई, ठाणे और नवी मुंबई में भारी से बहुत भारी बारिश होने का अनुमान जताया है। मौसम विभाग के एक अधिकारी ने कहा कि हमने रायगढ़, रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। ऑरेंज अलर्ट प्राधिकारियों को तैयारियों के लिए सचेत करने, जबकि रेड अलर्ट खराब हालात के मद्देनजर उन्हें कार्रवाई करने का निर्देश देने के लिए होता है। मुंबई, ठाणे और रायगढ़ जिलों में भारी से बहुत अधिक बारिश होने की संभावना है, जबकि पालघर जिले के छिटपुट इलाकों में भारी बारिश का अनुमान है। वहीं मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के पीआर ने बताया कि अब तक 24 उड़ानें प्रभावित हुई हैं। इनमें से 7 को कैंसिल किया गया है, जबकि 8 उड़ानें आखिरी समय में लैंडिंग कैंसिल होने के बाद दोबारा लैंड हो पाई और 9 का रूट डायवर्ट किया गया है। अमरउजाला.com। अमर उजाला ग्रुप का मीडिया स्कूल द आरोहन मीडिया स्कूल यानी टैम्स दे रहा है सुनहरा मौका। 1 साल के डिजिटल कोर्स में सीखें पत्रकारिता। कोर्स में सफल हुए छात्रों को मिलेगा प्लेसमेंट।